010188 यूनाइटेड स्टेट एयरफोर्स बोइंग C-17A ग्लोब मास्टर एक मिलिट्री ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है। इसकी लंबाई 174 फीट और चौड़ाई 169 फीट 10 इंचज़ है। इसमें 4 PW100 टर्बोफैन इंजन लगे हैं। इसका कार्गो कंपार्टमेंट 88 फीट लंबा, 18 फीट चौड़ा और 12.4 फीट ऊंचा है। यह अपने साथ 77,500 kg वजन लेकर जा सकता है। इस मेगा एयरक्राफ्ट को देखकर आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसे ही नॉलेजेबल फैक्ट्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।